राम राम भाई सारे भाइयों को। तो भाई मोको माफिया को जो भाई टायर को काम हो वो भाई कंप्लीट है। आप सभी ने भाई वीडियो भी देख ली होगी पूरी, और सारे भाई ने भाई अच्छा भी लग रहा हो। बहुत से भाई इनकी कमेंट आ रही कि भाई एक नंबर को लग रहा हो, बहुत ही बढ़िया प्यार हो। और भाई आज थोड़ा जॉन डियर में जो टायर है अपने जो मोको माफिया में तो निकले 17 नंबर, उनने डालते हैं भाई न्यू जॉन डियर 5210 4x4 में। और उसको एक दो दिन में पंप और टर्बो वर्बो की फिटिंग करते हैं पहले, फिर उसके टायर भी ऑर्डर करके आएंगे और इसका भी करेंगे फिर जो अर्जुन को काम है टर्बो वर्बो को या काम है भी करेंगे। बाकी आज भाई 4x4 में 17 नंबर टायर डाल दे और उस दिन भाई थोड़ा बहुत स्टंट करके देखो, इतना अच्छे तरीका से ना आयो तो आप सभी तो बोली कि भाई दोबारा ट्राई करके देखेंगे, क्योंकि उन टायरन में उस टाइम भाई ना पानी हो ना कुछ। तो आज के टायरन में देखेंगे थोड़ा बहुत खेतन पर काम है। तो जॉन डियर और भाई रुक जा भाई निशु, जॉन डियर और उसे लेके चलेंगे डायनामाइट है, क्योंकि भाई वो दो ट्रैक्टर ही ऐसे हैं। और फिलहाल वो भी है वैसे अपना ग्रीन हल्क भी जो खेत वेतन के काम उनके मतलब को। तो भाई कुछ खेत है वो जोत के आने हैं अपने, कुछ में तो वैसे मूंग बो दी भाई। तो 4 3 7 1 किला और होंगे भाई, वो हैरों तो जोत के आने हैं। तो वहीं पे बनाएंगे वीडियो शूट करेंगे बढ़िया तरह से। टायर में डलवा के लिया मैं भाई पहले। और भाई अगर किसी भाई की ज़रूरत है तो 16 नंबर टायर भाई सेल है, किसी भाई यहाँ के जो नज़दीक है अगर किसी ज़रूरत है तो भाई आगे बात कर सके। तो बने रहना भाई वीडियो में लास्ट तक। और एक बार भाई निशु तो मिल लो, निशु आ जा एक बार आ रहा तुमको पता हो तेरी। ये भाई निशु है, जय कर पहले सबसे जय। यहाँ तो ट्रैक्टर चलाया करा तू है, वो कैसा लग रहा हो? तो अर्जुन अर्जुन कैसा लग रहा हो? अब मोको माफिया तगड़ो लग रहा है, तगड़ो लग रहा हो टायर दे, तगड़ो तगड़ो लग रहा है। या भाई पूरा शौक है ट्रैक्टर को। रेत में ऑफिस में जाकर रेत में खेला को, छोटे से अपने ट्रॉली में उनमें मट्टी वट्टी भरा को, पूरे दिन मिट्टी के कामन में खेलने मन लगाया को, है ना? हाँ वो जो कुछ हो रहा भाई बड़ा मन लगा है भाई। भाई चलते हैं, कंटीमीटर ने छोड़ दिया क्योंकि कल भी थोड़ा सा काम करे 4x4 थे खेत में, और फिर टायर ने चेंज करवा दिया। उसके बाद खेत पे चलते हैं। डायनामाइट कहाँ, डायनामाइट भी लेके चलेंगे भाई। और एक बार मोको माफिया ये देख लो। और कुछ भाई मरगार्डन की बोल रहे कि भाई मरगार्डन उतार दीजिए, देखेंगे भाई फिर किसी दिन मरगार्ड और छतरी और वेट उतारेंगे इसके, जब लुक चेक देखेंगे चेकआउट करेंगे कैसी आवेगी मोको माफिया की। बाकी भाई गैरेज भी दूसरा बनाना पड़ेगा जल्दी, हाँ, क्योंकि जगह ही ना हो भाई, गाड़ी बाहर खड़ी है। कल भी पूरे दोपहर धूप बाहर रही और आज भी। भाई ट्रॉली भी जोड़ ली और चलते हैं अपनी स्कॉर्पियो भी लेके, फिर खेत पे चलना हो, कुछ काम है। भाई पिक्चर वाले भाई की दुकान पे पहुंच गए। सो रहा है काय में काम कर रहे, काम नहीं कोई नो आध घंटा कम है, या मैं कोई प्लेट वलेट तो चेंज करनी नो है, लास्ट आध घंटा लगेगा बस। टायर में थोड़ा पानी की दिक्कत है, बाकी ये तो भाई खाली है, इनमें भी पानी करे भी ना है। और भाई टायर देख लो MRF के हैं 16 9 28, बिल्कुल नए बन रहे हैं। एक टोचन करे अभी तो भाई इनमें कुछ भी कैसी दिक्कत ना है। MRF भी ना मिट रही है अभी तो, वो भी ऐसी बन रही है। बाकी अब टायर में चेंज करके ही मिलते हैं भाई डायरेक्ट, पहले डरा के तो काम करवाते हैं। गर्मी पड़ रही है ज़्यादा, 3 बज रहे हैं, 3 साढ़े 3 है, 3:30 होंगे ना। लो भाई आज खुद ही काम करना पड़ रहा, मिस्त्री तो भाग गया। कल 2 लाख गाड़ी पंचर रहेगी वहाँ में लगाने की नहीं है गई। एक तो कर दियो सेट, नीचे का वजन बहुत है हमें। तुम जी 10-20 किलो वजन पकड़ा था, यहीं पे पकड़ा है। नीचे आग कर देना, टेढ़ो थोड़े आ जाए भैया तो ये लो भाई
250 भी चढ़ा दिया। भाई दोनों टायर डल के हो गए रेडी और थोड़ी सी मेहनत ज़्यादा करनी पड़ेगी भाई। प्लेट आई इसमें जो अर्जुन की वो प्लेट ना आई, जॉन डियर की चेंज करनी पड़ी तो जॉन डियर की लगाई दोनों। थोड़ा बहुत फर्क रहेगा भाई 19-20। बाकी अब देखो कैसा लग रहा है भाई। अब सही है ना भाई? अब साहिल सही लग रहा हो? अब अगले दिन डबल करते जो आके रखे अर्जुन के रखे हैं। अगर भाई कोई स्पेशल बना दे तो बताइए भाई, फिर जो अर्जुन के रखे हैं ना और वो और ये दोनों लगा देंगे, 4 कर देंगे इसमें आगे 70, पीछे 17 के और आगे 4, 9 के। बाकी अब खेत पे चलते हैं और थोड़े बहुत यहाँ भी रिस्पॉन्स दिखाऊंगा आप सब। ये चलो जी, तू चलेगा? अब तो सीधा आ जाएगा सैल। हट जाओ पीछे से, हट जाओ रे। निकाल दी। लो भाई चेक करो, पीछे देखो पीछे। हाँ चलो भाई चलो। बैठ ये ले लो। भाई खेत पे पहुंच गए दोनों ट्रैक्टर ने लेकर, न्यू जॉन डियर 4x4 और इधर भाई अपना 3630 डायनामाइट। और इधर भाई हमारे खेतन में लग रहे हैं रोज मूंग में। ये देखो कपिल ने पकड़ सका है तू? ना भाई कितने लग रहे भाई, देखो कितने बैठे हैं। बाकी एक बार पहले करते हैं रेस दोनों ट्रैक्टरों की, कौन सा जीत सका है? ये जीता है वो। भाई सिंपल है अभी वो। बाकी हाँ बाकी भाई इसके भी करेंगे जल्दी, ऐसे करेंगे इसे भी डायनामाइट की तरह को आर पार को। लेनो भी ले ले मैं रेस में। रेस लगा रहे हैं दोनों ट्रैक्टरों की। तीनों किसकी? पहले दोनों ट्रैक्टरों की फिर तीनों की। तो गाड़ी की भी है फिर तेरी। हाँ गाड़ी तो दूर रख, कहीं ऐसा होगा गाड़ी के ऊपर पर कोई से जाकर ट्रैक्टर दिक्कत बन जा, कहीं भारी दिक्कत बन जाएगी। फिर तू ही चला फिर जो कोई दिक्कत ना होता। चल कर स्टार्ट। पहले भाई दोनों ट्रैक्टर की देखेंगे फिर देखेंगे गाड़ी के साथ। जिनसे जीता को बाद देखेंगे गाड़ी के संग है। गैप मिल जाओगे फिर स्पेस मिल जाओगे। ले फोन पकड़ दो। बना दे मेरे बढ़िया तो रहने दो। देखा मेरा जलवा, देखा मेरा जलवा। मैंने पहले कही जीता को जा दूसरा गेयर में रहेगा, गेयर ही बदल नीचे लो आयो। देखो कह रहा हूँ वही तो खुद तो आयो। मैं नीचे देख रहा हूँ 8 आने के नीचे आवा गेयर चेंज करूंगा। अगर में भी बराबर हो दूसरे गेयर में।
पहुंचा दिया भाई दोबारा ट्राई करते हैं। आपके तीसरे गियर में लेंगे, क्योंकि भाई दूसरे गियर में डायनामाइट उठ जाओ है आगे से। भाई सेकंड राउंड चला के देखे हो जब तुमने लगाया भाई डायनामाइट दूसरे में, तो भाई नीचे ही ना आया बहुत देर तक। तो बराबर चलते रहे, दूसरे में बराबर चलते रहे हो। अब भाई तीसरे में लगाया हो, थोड़ा सा मतलब लोड पे उठे हो, पर फिर बना दो भाई पिकअप है। बाकी तीसरे में भी आगे जाओ, कोई तीसरे में कम उतर लगा, दूसरे में भी आगे लेकर जा। बहुत गैप दे रहे हो है ना, बहुत ज्यादा गैप चल रहा हो भाई, बहुत कम आते। दूसरे में समझ ले भाई, आपने जो थोड़ी सी पहले की वीडियो देखी होगी, मैं दूसरे में चल रहा हूँ ऊपर उठ के, जब भी बराबर चल रहा है। विश्वास है ना। और अब का तीसरा लगा दिया भाई पहले ही, क्योंकि दूसरे में ज्यादा उठ जाएगा। और देखें भाई एक बार और ट्राई करेंगे भाई। अब का ड्राइवर चेंज है जॉन डियर पे, अनिल भाई है। बहुत जबरदस्त। एक साइड है खींचे है। वाह भाई वाह, ओ बलेनो। बहुत तगड़ा स्टंट मार दियो भाई। डायनामाइट भाई बहुत तगड़ी पावर लगा रहा हूँ। डायनामाइट चलाने को सच में अलग ही मजा है इन टायरन में। तभी तो भाई मन कर रहा है कि टायर ज्यादा बड़े ना मेरे, तो कब कपते घूमने के ना अगर तो इतना डर लगा भाई ज्यादा, क्योंकि बड़े टायर में भाई थोड़ा सा डर भी लगा है। तो कैसे घूमे हो तुमने, देखे होगा बहुत तगड़ा घूम रहा बढ़िया घूमे हो। डायनामाइट तो लगा पहली बार घुमाया लगा है ना, ग्राउंड में भी तो घुमा रखो। हाँ डायनामाइट तो भाई घुमा रखा हो बड़े टायर में भी और 18 में। प्रिंस ड्राइवर बैठ गए, ठेकेदार जाते कर जाते। भाई पुष्पेंद्र ट्राई करने की बोल रहा हूँ, पुष्पेंद्र ट्राई करके देखेगा।
डायनामाइट तो भाई फिलहाल ऐसा हो, मतलब तीसरे गेयर छोड़ कर काई से गेयर में लगा दें, वहीं में सीधा उठ जाओगे भाई, वहीं के वहीं के लिए छोड़ देंगे जब भी, पहले दूसरे मीडियम काई से में भी, बस तीसरे चौथे में ऊपर सीधा खड़ा ना होगा, नहीं बाकी सब गेयर में जाओगे, खड़े हो खड़े भाई। फ्रेंड्स भाई न्यू जॉन डियर 52 पर कर रहा है स्टंट करने की कोशिश, मर को ओ भाई ओ छोरे ऐसे ही सीख जाओगे सकरे, अभी थोड़ी भाई पावर की कमी है, जब और बढ़िया होगा आते भी। सही है, बढ़िया, एक नंबर। हाँ भाई जान लिया। नो करो, टैलेंट को फर्क है, आप पुराने खिलाड़ी हो, नए खिलाड़ी है। हाँ। टूट गई मेरे वीरों, पिन निकल गई भैया। भाई अब की बार पसंद कर रहा हो 4x4 पर ट्राई, वो सही उठा दिया उस बंदर ने भी, बढ़िया। हाँ भाई उससे भी आ गया मेरे वीरों। चलो तू कर ट्राई। भाई प्रिंस में जोश बन गया पूरा दोबारा भाई, वाह। टीम में भाई स्टंट करना सिखा दिया पूरी, बढ़िया। इन पर कोई दिक्कत न है, जिन पर आरोपियस लग रहा हो, टेंशन फ्री आगे करो, बस घुमाने वाली कोशिश मत करो चुका देने अकेले में, नहीं तो घूम जाओगे। दोबारा कर, दोबारा दोबारा। चाल बलंदा जब छोड़ी जो रहे थे जानदार। हाँ ये वही बात, बहुत थे तो शुरू में। अब भाई अनिल चेक करा वो, सगरे चेक कर रहे हैं आज, सबकी बैग खुलती जा रही है। अनिल तो भाई वैसे पहले भी कर लेगा, बाकी इनको फर्स्ट लगा। सही
गाड़ी और ट्रैक्टर की रेस अब धूल धूल हैगी भाई, कुछ दिख ही ना रहे हो। लो भाई बलेनो तो स्टंट चल रहे हैं। भाई धूल ही धूल है ये। अरे आप जो कहते ट्रैक्टर ठाडो फिर से ट्राई करते हैं बलेनो गाड़ी का। ओ भाई ओ भाई ओ भाई ओ भाई छोड़ू तो फिर अड़चन है भाई, गाड़ी तो गाड़ी हो जा भाई। बाकी जो तीसरे में छोड़ू कर तब जाओ तीसरे में। हाँ फिर गेयर लगाने में टाइम लगेगा बस क्या ही है। तो अगर दूसरे गेयर में उठ कर न चले फिर तो एक आध किलो बराबर कर देखो तो दूसरे में सीधो पड़ेगा। हाँ भाई पहले गेयर ना पकड़ रहा हो, देखो ठीक हो लग रहा है। ऐसे अपने आप से बाहर निकल रहा हो भाई, पहले छोड़ दे के हम बाहर निकल जा, दूसरे पकड़ रहा हो। पहले गेयर लग गो भाई और पहले छोड़ दे के हम। दिक्कत है जगह वो है कि वो जो स्पिन विन हुई हमारे मॉन्स्टर टैंक के खल्ला लॉक निकल जाएगा। जैसे बार बार दबाव जोड़ते लगा रहे हैं जबरदस्ती, तो वह वजह से दिक्कत आ सके। बाकी भाई अब थोड़ा बहुत काम है, काम ख़त्म कर ले अपने खेत वेत के। और वीडियो अच्छी लगी हो तो भाई लाइक कमेंट शेयर कर देना। फिर मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तो कल तक के लिए टाटा बाय बाय, लव यू।